नासा ने रिसेंटली हबल टेलीस्कोप की मदद से 655 लाइट ईयर्स दूर हेलिक्स नेबुला से आने वाली फ्रीक्वेंसी को रिकॉर्ड करके सोनिफिकेशन की मदद से सुनने लायक ऑडिबल साउंड में कन्वर्ट किया, तो उन्हें कुछ ऐसा साउंड इफेक्ट सुनाई दिया। पर इससे भी इंटरेस्टिंग साउंड उन्हें 7000 लाइट ईयर दूर पिलर्स ऑफ क्रिएशन नेबुला के फ्रीक्वेंसी डेटा से मिली।